चाहे आप वीडियो कितनी भी अच्छी क्यों ना बना लो, जब तक उसमें साउंड इफेक्ट और बैकग्राउंड म्यूजिक अच्छे से यूज नहीं करोगे वो देखने में मजा नहीं आएगा। जैसे एल्गोर और डिकोडिंग वाईटी की वीडियो देखते होंगे तो उसमें साउंड इफेक्ट और बैकग्राउंड म्यूजिक को अच्छे से यूज किए गए हैं, और उसी तरह के बैकग्राउंड म्यूजिक और साउंड इफेक्ट इस वीडियो में आपको दिया हूँ। जैसे कि इसमें आपको नो कॉपीराइट बैकग्राउंड म्यूजिक और साउंड इफेक्ट दिया हूँ जो आपको बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएगा। और आपको डाउनलोड कहाँ से करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। चलिए पहले आपको सुनाता हूँ कैसा है। उससे पहले आप हेडफोन नहीं लगाए हो तो हेडफोन लगा लेना, क्योंकि हेडफोन लगाओगे तभी पता चलेगा से साउंड इफेक्ट्स और बैकग्राउंड म्यूजिक कैसा है। तो हेडफोन यूज जरूर करना। Monkey. Monkey. तो ये कुछ साउंड इफेक्ट हैं जो आप अपनी वीडियो में यूज कर सकते हो बिल्कुल मुफ्त में, कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। ये सब डाउनलोड करने के लिए आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना है, वहाँ पे डाउनलोड लिंक मिलेगा, आप वहाँ से डाउनलोड इजीली कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट जरूर करना। मिलता हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।